कुछ नहीं यार, क्रिकेट खेलने जा रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जन्नत हलाल दोस्तों हराम। क्या हाल चाल है? बहुत अच्छा मौसम है, ठंडी हवा चल रही है। मैं खेलने जा रहा हूँ। चलो आओ ग्राउंड में चलते हैं। क्या क्रिकेट ये हमजा भाई आए पहले पाकिस्तान अब आंधी आ रही है। क्रिकेट खेलने हम तूफानी क्रिकेट खेलने आए थे और इधर जो है वो कट्टे भाई। मौसम बड़ा कि भाई बॉल कर रहे हैं हमारे। अभी तक तो बड़े अच्छे बॉल किए हैं इन्होंने। ये अलवाज शैडो प्रैक्टिस कर रहे हैं। चले जी। हाँ ओ शॉट बहुत ही उम्दा भाई, क्या बात है। ले जी अलवाज भाई आ गए दोबारा से खेलने। चेक करें आप जरा। ए वाइड बॉल दोबारा से 2 बॉल 4। तीन बॉल है। थोड़ी सी बेहतर। हाँ 4 बॉल है। क्या कर रहे हो भाई? ये क्या कर रहे हो? ये क्या कर रहे हो? आवाज से स्विंग स्विंग के सुल्तान बनो ना भाई फिर खेले। बल्कि वो तो बॉलिंग में होते हैं भाई। है ये अफगानी वाइड बॉल। हाथ मुझे नहीं यहाँ से नजर आ रहा। हाथ हवा तो इधर की है, इधर होना चाहिए। नो रन। नहीं 2 ओवर नहीं। आपने कितनी बॉलें खेली है? 2 और तुमने भी 2। 4 बॉलें। 2 डॉट की है तूने। ठीक है लास्ट बॉल। वाइड बॉल। हाँ एक ये वाला बॉल देखो यार। ये जो श्रीलंका में बारिश होती है ना, ये देखो इतना पता अभी नहीं। इधर मेजर करो भाई। पता है आपको कितना स्कोर आएगा? कितना? एक बॉल पे 3। दिखाओ जरा। कैच यार हमजा भाई। वो लंका वाला सीन तो आ रहा है लेकिन कैमरे में नहीं आ। ये कैमरे में नहीं अभी आ। वेलकम टू श्रीलंका। श्रीलंका की टिकट कराई है। फीलिंग देनी भाई। ओए चलो तभी मैच आ रहे हैं हम। हमजा भाई क्या देख रहे हो आप? भाई वो चेक करो। मैं कह रहा हूँ ठीक है बस, लेकिन वो बात नहीं। हाँ सही कह रहे हो। लेकिन मैं आपको दिखाता हूँ अलवाज भाई जो है ना वो क्या वेट लगा रहे हैं। उफ माय गॉड। चेक करें ये देखें, फुल पैशन से कर रहे हैं। फुल पैशन, क्या बात है ये। क्या तरीका है ये? आप वहाँ को जो है वो कंफ्यूज कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं बताएं जरा। ये ना बेसिक्स है, ये मैं आप लोगों को सिखा रहा हूँ। क्या बात है माशाल्लाह। वेट तो आप अच्छा खासा लगा रहे हैं। वही बात है नेचुरल ही है ये। फिर वो दिखाएं जरा। करें अच्छा 1 सेकंड है। हाँ अंदर 4 ओवर के साथ सोच रहा हूँ सारा ठीक था। 4 ओवर हुए हैं उसके बाद बारिश हुई है।
ये जी लाइव फ्रॉम श्रीलंका। बारिश प्रो में अनाउंसमेंट कोशिश तो पूरी कर रहे हैं कि किसी तरह ना टिकट क्या वो फोटो लगा हुआ है कि नजर नहीं आता? मेहनत वही होती है भाई जो नजर नहीं आती है। अभी कामयाबी शोर में ज़्यादा नहीं चाहिए। मोटिवेशनल स्पीकर समझा। ये आ गया, आया जी, नेरी में शापर आ गया, नेरी में शापर। हेलो जी, क्या हाल चाल? हाय हाय हाय, ये जो ठंड की पहली पहली हवा आई है ना, मजा आ गया, चस्सा आ गया। क्रिकेट सीन हो गया कैंसिल मेरा, क्योंकि बारिश बहुत तेज हो रही थी। बारिश में खेल नहीं सके क्योंकि हालात मौसम के, सर्दियाँ हो गई है, मेरा फेवरेट मौसम आ गया। तुम्हारा भाई छतों पे नजर आएगा, कवालियाँ सुनता हुआ, आए हाय हाय। और ये देखो जी, बारिश हो रही है, अभी रुकी है, सॉरी हो नहीं रही, अभी रुकी है, लेकिन होगी क्योंकि एक दफा खोल के तो बरसोगे तुम। यार एक बात सोची है मैंने, ये मौसम मतलब जो मतलब जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। मतलब दो लोगों वाला मौसम है ना। मतलब मौसम अच्छा होता है तो मियाँ बीवी निकलते हैं बाहर, और वो मैं देख रहा हूँ असल में। मैं उधर कैमरा करके नहीं दिखा रहा, लेकिन असल में ना मैं वहां पे देख रहा था, तो मैं देख रहा था वो मियाँ बीवी इधर जा रहे थे, मौसम एंजॉय कर रहे थे। तो अम्मा सोचे ना, कुछ क्या कर रही हो यार आप? बात नहीं है, अम्मा ने तो मुझे कहा है, लेकिन मैंने अम्मा को कहा अम्मा सब्र कर ले, थोड़ा टाइम रुक जाए, सब्र करे, रुको जरा, सब्र करो, इतनी क्या जल्दी है? तो खैर आपको चले गए, काफ़ी दूर वहाँ जा रहे थे यो, तो मैं खैर उनको देख के थोड़ा सा जज्बात में आ गया। तो खैर अल्लाह हाफिज़ गाइस। घर आवे सुख गन खावे, ये दिल के डोल में दिल सड़ दो।